हम डायरेक्ट जम्फर लगा देते सॉकेट पे तो हमारा ऑडियो कभी भी ख़राब होने का चांस था, क्योंकि यहाँ पर ये दोनों ऑडियो जो है वो स्टूडियो में है और सॉकेट जो है दोनों जम्फर लगे हुए हैं, दोनों मोनो है। क्योंकि यहाँ पर ये काम कैसे करता है, दोनों जो हमारी रेजिस्टेंस है वो दोनों आगे जाके मोनो हो जाती है इस ट्रांजिस्टर से होके, और वहाँ पर जाके दोनों शॉर्ट हो जाती है, क्योंकि छोटे वाले कार्ड के अंदर मोनो ऑडियो है। और यहाँ पर देखिए कैपेसिटर हमने 4 पॉइंट UF 63 वोल्ट का लगा रखा है। माइनस पॉइंट पे हमने जो है ये दोनों ऑडियो दे रखी है, और प्लस पॉइंट पे देखिए हमने दोनों कैपेसिटर को इस तरीके से आउट कर रखा है। इससे क्या है, कभी भी अगर हमारा एक ऑडियो ख़राब होता है तो एक सही रहेगा और हमारा जो कार्ड है वो वर्किंग में रहेगा। देखिए इस तरीके से आप जम्फर लगा के, और देखिए पिन भी आप देख सकते हैं यहाँ पर कौन से नंबर की पिन पे जो है कनेक्शन गए हुए हैं।